इसमें आपको बताऊँगा कि मैसेज का टोन कैसे बदले, मैसेज का साउंड कैसे बदले। चलिए मैं आपको बताता हूँ। आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है गाइस। जैसे आप अपने फ़ोन के सेटिंग में आएँगे, आपके सामने ये वाला ऑप्शन एक मिल जाएगा, देखिए ये वाला। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरव्यू आ जाएगा गाइस। तो गाइस देखिए यहाँ पे लिखा है सूचना। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, तो आपके सामने ये 3 ऑप्शन आ जाएगा गाइस, देखिए ये वाला। ये 3 ऑप्शन आ जाएगा गाइस, आप यहाँ से एक चूज़ कर सकते हैं। सो गाइस देखिए रहा पहले वाला, ये रहा दूसरा वाला। सो गाइस अगर आपको इससे भी दूसरा लगाना है, तो आपको इस पे क्लिक करना होगा। देखिए गाइस इस वाले ऑप्शन पे जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, आपके सामने बहुत ज़्यादा आ जाएगा सूचना रिंगटोन। सो गाइस देखिए मैसेज का रिंगटोन आ गया इधर। आप कोई भी एक इसमें से लगा सकते हैं। फिर मैं तक वीडियो में आज के लिए इतना ही।